बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके लिए खांसी का छोटा सा नुस्खा लाऊं। ये हर किस्म की खांसी पे काम करेगा और इंशाल्लाह 2 दिन में आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। नुस्खा समात फरमा लें। पोस्त रीठा, मिर्च स्या, रसौंत। दोबारा समात फरमा लें। पोस्त रीठा, मिर्च स्या, रसौंत। आपने इसका अच्छी तरह सफ़ूफ बना लेना है और काली मिर्च के बराबर आपने गोली बना लेनी है। एक गोली सुबह शाम खाने के बाद सादे पानी के साथ आपने इस्तेमाल करनी है। आपने हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।